हम जा रहे हैं गड़ीसर लेक। रात में हम रुके थे गुरुद्वारे के अंदर जो कि जैसलमेर में स्थित है। तो हम अभी खड़े हैं गड़ीसर लेक पर। काफी बड़ी लेक है ये। यहाँ लेक के अंदर कई सारे व्यू पॉइंट्स और यहाँ पास में कई सारे मंदिर भी बने हुए हैं। तो दोस्तों हम जो गड़ीसर लेक के दूसरी साइड में आ गए हैं। वो आप देख सकते हैं यहाँ से जैसलमेर फोर्ट जो है वो दिखाई दे रहा है। और इस लेक की साइड में यहाँ पर एक मंदिर भी है। ये देखिए एक मंदिर है, अभी यहाँ पर जाएंगे। तो दोस्तों ये गड़ीसर लेक के इस पार यहाँ पर जो मंदिर बना हुआ है ये बहुत ही शांत और एकांत जगह है। यहाँ पर आने के बाद में आपको सुकून मिलेगा। अगर आप गर्मी के टाइम में आएंगे तो और भी ज़्यादा आपको यहाँ पर अच्छा लगेगा। खूब सारे पेड़ लगे हुए हैं यहाँ पर और यहाँ आकर के आप रिलैक्स महसूस करेंगे। दोस्तों हम गड़ीसर लेक से इस साइड से वापस पूरा घूम करके और वापस वहीं पे जा रहे हैं। लेक के अंदर जो है साफ सफाई का बहुत ही अच्छा ध्यान रखा गया है। बहुत अच्छी साफ सफाई है, कहीं पर भी कचरा आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर बोटिंग भी होती है, पेडल वाली बोटिंग है। और अगर नौकायान आप वो चला करके इस तरह से लेके जाते हैं, वो वाली करना चाहते हैं तो वो भी है। इन सब की रेट अलग अलग है, 100 रुपये, 200, 300, 500 अलग अलग रेट है। तो वो भी आप यहाँ पर लुत्फ उठा सकते हैं। हम आपको बहुत ही सीक्रेट जगह दिखा रहे हैं। यहाँ लेक के अंदर एंट्री करेंगे उससे पहले राइट साइड में एक छोटी सी जगह से आपको आना होगा।
यहाँ से सनसेट पॉइंट है, ये किसी को पूछ के भी आ सकते हैं। यहाँ से गोल्डन फोर्ट जो बहुत ही शानदार शाम के समय में दिखाई देगा, सिटी दिखाई देगी। देखिए तो दोस्तों हम गड़ीसर लेक को चारों तरफ से घूम के देख चुके हैं और अब हमारी यात्रा आगे जारी है। हम अब देखेंगे जैसलमेर का गोल्डन फोर्ट। कल सुबह देखेंगे जैसलमेर का गोल्डन फोर्ट। आज के दिन में अभी तो सिर्फ अपने गड़ीसर लेक एक ही यहाँ पर आए हैं, लेकिन ये भी एकदम सुकून से हमने यहाँ पर टाइम बिताया, इसके चारों ओर घूम कर के आए हैं। और दोपहर 2 बजे तक पर तो हम रूम पर ही थे। आप है ना हमारे ये वीडियोज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, व्हाट्सएप पर शेयर करें, फेसबुक पर शेयर करें, लाइक करें। और इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि जो भी नए वीडियोज हम डालेंगे तुरंत आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाएंगे। मिलते हैं इसी यात्रा के अंदर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। शुभ जर्नी। थैंक यू।